मेरे 3 सबसे फेवरेट जानवर, और लास्ट वाला तो आपका भी फेवरेट होगा। सबसे पहले सबसे फेवरेट बिज्जू। नाम पे मत जाना, क्योंकि गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने इसको सबसे निडर जानवर होने का खिताब दिया है, क्योंकि शहद चाटने के बाद ये शेर या मगरमच्छ से भी लड़ जाता है और सांप को तो लंच में खा जाता है। नेक्स्ट मेरी प्यारी बिल्ली, क्योंकि इन्हें 25-30 मंजिल से भी फेंक दो, मजाल है जो मर जाए, ऊंचाई से गिरते ही तो पैराशूट सा बन जाती है। नेक्स्ट जो मेरा सबसे फेवरेट जानवर है वो है कुत्ते से भी ज्यादा वफादार मेरा दोस्त।